एक बार एक जंगल में भयानक आग लगी थी। सभी जानवर आग के डर से जंगल छोड़कर भाग रहे थे। वहीं एक छोटी चिड़िया अपनी चोंच में पानी भरकर लाती और उस आग पर डाल देती। एक बंदर बहुत देर से उस चिड़िया को देख रहा था, तो बंदर ने उस चिड़िया से पूछा, तुम्हें लगता है इतने से पानी से तुम इतनी बड़ी आग बुझा सकती हो? तो चिड़िया ने उस बंदर को जवाब दिया, भले ही इस पानी से ये आग ना बुझ पाए, लेकिन मेरा नाम आग बुझाने वालों में रहेगा, ना कि खड़े होकर तमाशा देखने वालों में। जब आप कुछ अच्छा करने जाते हैं तो बहुत से लोग आपको रोकते हैं। बस अपने दिल की सुनो और वही करो जो इंसानियत के लिए जरूरी है।